बस क्या अपना भाइयों का चैनल डॉन बाइन और आप लाए हम इस बार नया प्रैंक, ठीक है। और प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें, ज़रूर, ठीक है। और बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और प्लीज़ बारिश की वजह से पूरा काम ख़राब हो गया, वीडियो नहीं बना पाए। और आज की जो टॉपिक की वीडियो है, क्या है आज की वीडियो, और मिलते हैं वीडियो के बाद। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और प्लीज़ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बताइए कि किस टाइप की प्रैंक देखना चाहते हो आप, ठीक है ना। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।